हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? बढ़िया ही होंगे। और मैं भी बढ़िया हूँ। अभी ना आज मुझे ना बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रही है स्नेजिंग की। मैं तो पहले 2-3 वीडियो स्नेजिंग की बना चुकी हूँ, एक फूल की और एक झाड़ू का, और मिर्ची की, एक सूखा मिर्ची, साबुत लाल मिर्च की बना चुकी हूँ। फिर भी बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही है कि मेरे एलबी में कि आप ना बनाओ और स्नेजिंग वीडियो बनाओ। फिर इसे इसीलिए मैंने सोचा कि चलो आज की कुछ और एक स्नेजिंग का वीडियो बना लेते हैं, देखते हैं होता है या नहीं। आज ना मैं बनाऊंगी और एक स्नेजिंग का वीडियो। ये सुई से मैं बनाऊंगी आज स्नेजिंग। देखती हूँ क्या होता है। मुझे तो स्नेजिंग तो अभी तो कुछ नहीं प्रॉब्लम होता, लेकिन जब स्नेजिंग के बाद ना मुझे बहुत प्रॉब्लम आती है। एक जो नोज में ना एक अजीब सा लग रहा है कि जैसे कोई रह गया है, कुछ इसी तरह लगता है। फिर भी रिक्वेस्ट आई है तो करना पड़ेगा ये चैलेंज। देखते हैं मैं क्या ये चैलेंज फुल कर पाती हूँ या नहीं। अभी बनाती हूँ ये। इस यहाँ पर नहीं, यहाँ पे इसी इसी जो जो कांटा है ना, उसी यहीं से मैं बना करूँगी ऐसे। देखती हूँ हो पाता है या नहीं, तो जो घुस जाएगी ना अंदर। फाइनली तो एक हुआ। सॉरी, आज और नहीं हो रही है, वो घुस जा रही है अंदर से। देखो ये जो ये ना नाखून वाला जो वो घुस जा रही है नाकों में, नोज में। ब्लड आ गया और नहीं हो पाएगी मुझसे। सॉरी यार, जिसने भी कम मुझे रिक्वेस्ट किया था ना, सॉरी मैं ज्यादा नहीं सुन पाई, लेकिन दो ही हुआ। और ये वीडियो तो मैं आज अपलोड करूंगी, देखती हूँ किसको अच्छा लगता है या नहीं। ये सुई वाला, सुई तो अरे यार कोई भी ऐसा मत करना। ये सुई से ना कोई मत करना। मेरे नोज से ना ब्लड निकल आई
2 ही चेंज हुआ, लेकिन ब्लड निकल आई नोज से। ऐसे मत करना कभी आप लोग। सिर्फ रिक्वेस्ट था तो मैंने कर लिया, और मेरा कोई फ्रेंड है मुझे मना कर रही थी कि ऐसे चैलेंज मत लो, फिर भी मैंने ले लिया। आप लोग ऐसे मत करना। दर्द हो रही है, देखती हूँ बाद में। आप लोग कभी भी मत ऐसे करना, और बच्चों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं। और मेरे वीडियो को अब मिलते हैं अब नेक्स्ट ब्लॉग में। अब नहीं बात करूँगी कि बहुत बड़ी हो जाती है वीडियो, तो अगले ब्लॉग में मिलते हैं। और आप लोग ना मेरे चैनल पे जो नहीं हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जो पुराने यूट्यूबर हो, पुराने फ्रेंड्स हो, मेरे वीडियो को लाइक करना, और फ्रेंड्स रिलेटिव के साथ शेयर भी करना। तब मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।